العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم قال ومن باع عبدا على أن يعتقه المشتري أو يدبره أو يكاتبه أو أمتا على أن يستولدها فالبيع فاسد لأن هذا بيع وشرط وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع وشرط ثم جملة المذهب فيه أن يقال كل شرط يقتضيه العقد كشرط الملك للمشتري لا يفسد العقد لثبوته بدون الشرط وكل شرط لا يقتضيه العقد وفيه منفعة لأحد المتعاقدين أو للمعقود عليه وهو من أهل الاستحقاق يفسده كشرط ألا يبيع المشتري العبد المبيع لأن فيه زيادة عارية عن العوز فيؤدي إلى الربا أو لأنه يقع بسببه المنازعة فيعرى العقد عن مقصوده إلا أن يكون متعارفا لأن العرف قاض على القياس ولو كان لا يقتضيه العقد ولا منفعة فيه لأحد لا يفسده وهو الظاهر من المذهب كشرط ألا يبيع المشتري الدابة المبيعة لأنه إن عدمت المطالبة فلا يؤدي إلى الربا ولا إلى المنازعة. طلبة عزيز یہ آج کے درس کی عبارت ہے. آئیے ہم پہلے اس عبارت کے ترجمے کو سمجھتے ہیں. فرمایا اگر کسی نے اپنا غلام اس شرط پر فروخت کیا کہ مشتری و خریدار اس کو آزاد کر دے گا یا اس کو مدبر بنائے گا یا اس کو مکاتب کرے گا یا باندھی اس شرط پر فروخت کی کہ مشتری اس کو ام ورد بنائے ان تمام صورتوں میں بیع فاسد ہیں اس لیے کہ یہ بیع اور شرط ہے حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیع اور شرط سے منع فرمایا ہے. پھر حاصل مذہب اس میں یہ ہیں کہ ہر ایسی شرط جس کا عقد تقاضا کرتا ہے جیسے مشتری کے لیے ملک کی شرط لگانا عقد کو فاسد نہیں کرتا ہے کیونکہ مشتری کی ملک بغیر شرط کے ثابت ہے اور ہر ایسی شرط جس کا عقد تقاضا نہیں کرتا ہے اور اس میں بائع یا مشتری میں سے کسی کا نفع ہے یا معقود علیہ کا نفع ہے دراں حالانکہ معقود علیہ مستحق ہونے کا اہل ہے تو وہ شرط عقد کو فاسد کرتی ہیں. جیسے یہ شرط کہ مشتری غلام مبی کو فروخت نہ کریں اس لیے کہ اس میں ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہیں پس یہ ربا کا سبب ہوگا یا اس شرط کی وجہ سے جھگڑا واقع ہوگا پس عقد اپنے مقصود سے خالی ہوگا مگر یہ کہ شرط متعارف ہوں کیونکہ عرف قیاس پر غالب ہیں اور اگر شرط ایسی ہو کہ عقد اس کا تقاضا نہیں کرتا اور اس میں کسی کا نفع بھی نہ ہو تو وہ شرط عقد کو فاسد نہیں کرے گی اور یہی ظاہر مذہب ہیں. جیسے یہ شرط کہ مشتری خریدے ہوئے جانور کو فروخت نہ کریں
क्योंकि मुतालबा मअदूम हो गया। पस न रिबा की नौबत आएगी और न झगड़े की। तलबा अज़ीज़, ये आज के दर्स की इबारत का तर्जमा हुआ। आइए इबारत में मज़कूर मसाइल को समझते हैं। मसला ये है कि अगर किसी ने अपना ग़ुलाम फरोख्त किया इस शर्त पर कि मुश्तरी व ख़रीदार उसको आज़ाद करें, या इस शर्त पर कि मुश्तरी व ख़रीदार उसको मुदब्बर करें, या इस शर्त पर कि मुश्तरी व ख़रीदार उसको मुकातब बनाएं, या किसी ने अपनी बांदी इस शर्त पर फरोख्त की कि मुश्तरी उसको उम्मे वरद बनाएं, इन तमाम सूरतों में बे बे फासिद होगी। दलील और वजह यह है कि यह बे माशर्त है और बे माशर्त से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, इसलिए मज़कूरा शर्तों के साथ बे फासिद हो जाएगी। साहिब हिदाया ने बे व शर्त के सिलसिले में एक ज़ाबता बयान फरमाया है जिसका हासिल यह है कि शर्त की चंद किस्में होती हैं। नंबर एक, वो शर्त जिसका अक्द तकाजा करता है, यानी शर्त लगाने से वही फ़ायदा हासिल होता है जो मुतलक अक्द से शर्त न लगाने से साबित होता है। जैसे ग़ुलाम इस शर्त के साथ बेचा कि मुश्तरी व ख़रीदार ग़ुलाम का मालिक हो जाएगा, जाहिर है यह शर्त अगर न जिक्र की जाती तब भी गुलाम का मालिक मुश्तरी व खरीदार ही होता। या मसलन ये कहा कि गुलाम बेचने की शर्त यह है कि मुश्तरी व खरीदार समन सुपुर्द कर दे, या मुश्तरी ने कहा कि गुलाम इस शर्त पर खरीदता हूं कि बाए गुलाम को सुपुर्द कर दे। इन दोनों सूरतों में अगर शर्त नबी की जाती तब भी मुश्तरी पर समन सुपुर्द करना और बाए पर मबी सुपुर्द करना वाजिब था। इस किस्म में बेजायज हैं। और शर्त एक जायद चीज है, यानी शर्त का होना और न होना दोनों बराबर हैं। अगर ये सवाल किया जाए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बे व शर्त से मना फरमाया है और ये हदीस अपने मुतलक होने के एतबार से अदम जवाज बे का तकाजा करती है, इसलिए इस सूरत में बे नाजायज होनी चाहिए थी हालांकि आपने बे की इस सूरत को जायज कहा, तो इसका जवाब ये होगा कि ये दर हकीकत शर्त नहीं है, क्योंकि इस शर्त ने उसी चीज का इफादा किया, उसी चीज का फायदा दिया जिसका मुतलक अक्द फायदा देता है। बस इस शर्त का होना और न होना दोनों बराबर हैं। नंबर दो, वो शर्त जिसका अक्द तकाजा नहीं करता है और इस शर्त में बाए का नफा है या खरीदार का नफा है या माकूद आले का नफा है, बशर्ते के माकूद आले अहले इस्तेहकाक में से हो, यानी माकूद आले आदमी हो जो अपने हक का मुतालबा कर सकता हो। मसलन बाए ने गुलाम फरोख्त किया और ये शर्त लगाई कि मुश्तरी इस गुलाम को फरोख्त नहीं करेगा, इस शर्त में माकूद आलेह यानी गुलाम का नफा है, क्योंकि गुलाम मुख्तलिफ किस्म के लोगों का गुलाम बनकर रहने को बुरा समझता है और वो इसका मुतालबा कर सकता है। और अगर किसी ने कपड़ा खरीदा इस शर्त पर के बाए वो सेलर उसको सी कर दे तो इसमें मुश्तरी का नफा है। और अगर किसी ने मकान बेचा इस शर्त पर के बाए यानी सेलर इसमें एक माह बे के बाद भी क़याम करेगा तो इसमें बाए का नफा है, इस सूरत में बे फासिद हो जाएगी। वजह फसाद ये है कि बाए और मुश्तरी ने जब मबी और समन के दरमियान मुकाबला किया, यानी समन मबी का मुकाबिल करार दिया, तो शर्त इवज से खाली हो गई, और ऐसी ज्यादती जो इवज से खाली हो रिबा कहलाती है, इसलिए इस शर्त की वजह से रिबा लाजिम आएगा और रिबा नाजायज व हराम है। और जो चीज नाजायज अम्र को शामिल हो वो खुद भी नाजायज होती है, इसलिए यह बे नाजायज और फासिद होगी। दूसरी वजह फसाद यह है कि इस शर्त की वजह से झगड़ा पैदा होगा, तो अक्द का जो मकसूद है यानी बगैर झगड़े के
तमल्लुक व तमलीक, या कत्ए मुनाजा, या नफे का हासिल होना, इससे यह अक्द खाली होगा, इसलिए यह शर्त मुफसिद है। दूसरी वजह फसाद पर हमें इश्काल है, वो ये कि जब बाए या मुश्तरी ने कोई शर्त लगाई और उसके साथी ने इस शर्त को मंजूर कर लिया तो इस शर्त के मुताबिक अमल होगा, इसमें कौन सा झगड़ा है। बेहतर यह था कि साहेब हिदायत ये फरमाते हैं कि चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बे व शर्त से मना फरमाया है, इसलिए इस सूरत में बे फासिद है। नंबर तीन, वो शर्त जिसमें अहदुल मुताकिदैन का नफा हो, किसी एक पार्टी का नफा हो, और वो शर्त मुख्तज़े अक्द के खिलाफ हो मगर वो शर्त मुतारफ हो, यानी उर्फ आम का मामूल बिहा हो और उसका रवाज हो। मसलन किसी ने जूता इस शर्त के साथ खरीदा कि बाए उसमें तस्मा भी लगाए, तो ये बे फासिद नहीं होगी, क्योंकि जो चीज उर्फ से साबित होती है गोया वो दलील शरई से साबित है, इसलिए कि शारे अलैहि सलातो सलाम का इरशाद है, मरआहुल मुस्लिमून हसनन फहुवा इंदल्लाहि हसन, यानी उमूमी तौर पर मुसलमान जिस चीज को पसंद कर ले वो अल्लाह के नजदीक भी पसंदीदा है, या एक जो हुक्म उर्फ से साबित है वो इजमा से साबित है, और इजमा हुज्जत शरईया है, इसलिए उर्फ और कयास के दरमियान तआरुज की सूरत में उर्फ को कयास पर तरजीह हासिल होती है। नंबर चार, वो शर्त जिसका अक्द तकाजा नहीं करता लेकिन उसमें किसी का कोई नफा भी नहीं है, जैसे बाए का यह शर्त लगाना कि मुश्तरी खरीदे हुए जानवर को फरोख्त न करे, इस सूरत में जाहिर मजहब यह है कि बे सही हो जाएगी और शर्त लगव होगी, यानी शर्त का एतबार नहीं होगा, क्योंकि इस शर्त की वजह से मबी यानी जानवर मुतालबा नहीं करेगा, और मुतालबा इसलिए नहीं करेगा कि वह इस्तेहकाक मुतालबा का अहल नहीं है, और जब मुतालबा नहीं करेगा तो रिबा के मायना भी लाजिम नहीं आएंगे और न कोई झगड़ा वाक़ होगा। हालांकि यही दो बातें मुफसिद बे थीं, पर जब दोनों बातें नहीं पाई गई तो बे भी फासिद नहीं होगी। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है कि उनके नजदीक इस सूरत में भी बे फासिद होगी। اكتفي على هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله